फिलहाल अभी हम पहुंच चुके हैं और एक टायर खोल भी दिया है यहाँ पर और दूसरा एक लगा रहे हैं और दूसरा टायर भी खोलते हैं भाई। टायर तो खोल दिया है। हमारे टायर पड़ चुके हैं गुडियर के 1428। देख सकते हो क्या लुक आ रही है, दिखा देता हूँ भाई साहब। इतना कुछ भारे लेकर गया है टायर हमारा। चौदह के टायरों में क्या लगा रहा है भाई साहब। इसमें भाई दबा के निकालना है, बिल्कुल फुल दबा के भाई। पिलाओ कैसे चल रहा है एक बार देखो, फुल दबा के। इसका ये तो फ़ायदा हुआ भाई, राउंड नहीं मार रहे हैं ज़्यादा टायर, थोड़ा बहुत मार रहा है भाई, इधर रहता है ना इसलिए। बाकी कूल एक नंबर लेकर रहे हैं भाई। भाई सभी कूल निकालने लगे हैं 14 टायरों में। बिल्कुल भी स्लिप नहीं खा रहे भाई टायर, बिल्कुल भी। कूल देखो एक बार चेक करो, कूल कब से चल रहा है भाई, चलाओ।